फ्रेंड्स देयर इज फुल रेन इन वडोदरा टुडे और अभी हम निकले हैं वडोदरा के रेन को एंजॉय करने के लिए। हम लोग तो अभी एंजॉय बोल रहे हैं, लेकिन जहाँ जहाँ पर पानी भरा होगा उन लोगों के लिए काफ़ी अभी डिफ़िकल्ट सिचुएशन है, क्योंकि वडोदरा के अंदर कल से बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। उस वजह से सभी जगह पर पानी भर गया है। आप लोगों ने न्यूज़ में भी देखा होगा कि काफ़ी सारी जगह पर पानी भरा है। देखते हैं, अभी हम लोग भी वहाँ पर जा रहे हैं जहाँ जहाँ पर जो डेंजरस सिचुएशन है। देखते हैं कितना पानी भरा है वहाँ पर, और आपको भी मैं वीडियो में आगे दिखाता हूँ। तो अभी मैं खड़ा हूँ वडसर विश्वामित्री के पास में। थोड़ी देर में यहाँ पर इतनी बूंदें गिर रही है बारिश की कि मेरे कैमरा के ऊपर भी पानी आ जा रहा है। लेकिन आप ये पानी देखिए दोस्तों, विश्वामित्री का लेवल काफ़ी बढ़ चुका है। दोस्तों ये मुझमोड़ा के पास की विश्वामित्री नदी का ब्रिज है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा पानी दिख रहा है, और यहाँ पर आसपास के जो घर है वहाँ पर भी पानी अंदर घुस गया हो ऐसा लग रहा है। अकोटा ब्रिज जाने का सोच रहे थे, लेकिन देखिए आप हर जगह पर पानी ही पानी है दोस्तों। यहाँ पर जो पेट्रोल व्हीकल्स है वो तो आगे जा ही नहीं रहे हैं, वो लोग सब बीच में से ही उनके व्हीकल्स बंद हो रहे हैं और सब लोग वापस जा रहे हैं। लेकिन हमारे पास
फॉर्चुनेटली अभी हम ओला लेकर निकले हैं, तो ओला के अंदर तो काफ़ी सारा पानी आप देख सकते हो, लेकिन ओला फिर भी चल रही है हमारी। तो अभी आके जाना तो डिफ़िकल्ट है, तो मैं आप सभी को लोगों को भी बताता हूँ, जब तक पानी नहीं उतरता है आप लोग घर पे ही रहिए, सेफ़ रहिए, और उन लोगों के लिए प्रे करिए जो लोगों के घर में पानी आ गया है, जल्दी से जल्दी बारिश बंद हो जाए और सब लोग सेफ़ रहे। जन्माष्टमी और हम लोग लेने निकले हैं श्री कृष्ण भगवान के वस्त्र। बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, इसलिए से सुबह से तो हम निकल नहीं पाए थे, लेकिन अभी क्या कर सकते हैं, बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। तो अभी हम वस्त्र लेने के लिए निकले हैं, तभी हम इस बारिश के मौसम में घूम रहे हैं। यहाँ पर बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशन है, लेकिन बारिश में एक बाजू मज़ा आ रहा है और एक बाजू पानी बहुत ही भर गया है इधर। तो अभी पहले वस्त्र ले लेते हैं, फिर आगे देखते हैं दूसरी जगह पर भी कैसा पानी भरा है। भगवान के वस्त्र अभी ले लिए हैं। बारिश अभी भी रुकने का नाम नहीं ले रही है, लेकिन फिर भी लोग अभी बाहर घूम रहे हैं, बारिश का मज़ा ले रहे हैं। और जन्माष्टमी है तो सबको शॉपिंग भी करनी होगी, इसलिए भी सब लोग बाहर निकल रहे हैं अभी बारिश है। लेकिन क्या कर सकते हैं, अभी जिन लोगों को काम रहेगा वो तो बाहर निकलेंगे ही। आज है जन्माष्टमी, तो हम लोग श्री कृष्ण भगवान के वस्त्र लेने के लिए निकले थे और बारिश की स्थिति भी हमने सभी जगह पर देखी। सभी जगह पर काफ़ी डेंजरस सिचुएशन है, तो जिन लोगों को एकदम इम्पोर्टेंट काम हो वही लोग बाहर निकले, या फिर आप घर पे ही रहिए, अपना और अपनों का ख्याल रखें और सेफ़ लोकेशन पे ही रहिए, या ऐसा मैं आपको रेकमेंड करूँगा। श्री कृष्ण भगवान का जन्मदिन था, तो आज तो बारिश होने ही वाली थी, लेकिन आज कुछ ज़्यादा ही बारिश हो गई। उस वजह से वडोदरा की स्थिति काफ़ी डेंजरस हो गई है। काफ़ी जगह पर हमने देखा कि बहुत सारे पेड़ भी गिर गए हैं रास्ते के ऊपर। तो अगर आप बाहर निकलते हो तो पेड़ या ऐसे किसी चीज़ के नीचे मत खड़े रहिए, वो भी आपके लिए डेंजरस हो सकता है। होपफुली जो लोगों के घरों पे पानी भर गया है उनके लिए प्रे करते हैं और बारिश रुक जाए ऐसा भी प्रे करते हैं, तो ये जो सिचुएशन है वो थोड़ी बेहतर हो कल, ऐसा हम प्रे करेंगे। तो दोस्तों जय श्री कृष्ण, आगे के वीडियो में फिर से मिलेंगे। जय हिंद।